वबरकातुहू। आप हजरात जो ये बारिश देख रहे हैं, बारिश के साथ में आसमान से पत्थर बरस रहे हैं। कोई ये कंप्यूटराइज कोई चीज़ नहीं है, ना कंप्यूटराइज है, बल्कि कुदरत का अल्लाह का अज़ाब है। जो मुसलमान अपने अमाल से हट जाएगा, ईमान अमाल को छोड़ देगा, तो हदीस पाक में अल्लाह ने फरमाया कि आसमानों से पत्थर बरसेंगे। और ये बारिश तुर्की के अंदर हो रही है और इसमें साथ में पत्थर बरसे हैं। ज़रा गौर से देखें इसे। अस्सलाम वालेकुम। हर मुसलमान को शेयर करें, पहुँचाएँ कि ईमान और अमाल पर आ जाएं, अल्लाह के हुक्मों पर अपनी ज़िंदगी गुजारें, नमाज़ों की पाबंदी करें। आज मुसलमान 95% मुसलमान नमाज को छोड़ के ज़िंदगी गुजार रहा है। जब नमाज को छोड़ देगा ईमान वाला, अमाल को छोड़ देगा, तो आज़ाब आएंगे, आसमानों से पत्थर बरसेंगे। ये अल्लाह के नबी की हदीस है। हर मुसलमान तक इसको शेयर करें, ज़रूर पहुँचाएँ। अस्सलाम वालेकुम।